हाँ जी मेरे वीरो, स्वागत है आपका नई वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में भाई अब पिछले टायर में और थोड़ा चेंज करना चाहूँ भाई। ये पिछले टायर थोड़े थोड़े बाहर करना चाहूँ हाँ, और अगले तो अपन ने कर दिए हैं, पाछले और ही करने लग रहे हैं यहाँ। तो वही इस वीडियो में तुम देखते रहिए लास्ट तक, और कमेंट भी करिए भाई किसे लग गए था हमने। तो ये देखो भाई पिछले टायर नट लग रहे हैं खोलन। लो भी मेरे वीरो पिछले टायर आए नट खोलन लग रहे हैं, बाहर करांगे इनते पूरा जोर लग गया भाई, खोल दिया भाई किसी लग गए भाई। तो भी मेरे वीरो पिछले दोनों टायर आपा ने खोल दिए, बिल्कुल मसा खोल रहे हैं जमा, पूरा जोर लग लिया शरीर का। शुरू में नट भी बहुत औखे खुले, और फिर इनमें जर बने रहा था भाई, मसा काटे हैं रिम इनमें था। ये देखो भाई कुकर जर बने रहा था। तो भाई दोनों जोड़ी खोल कर ना दर्दी हैं, बाहर करांगे इनकी टायरा ने। किसा लग रहा है? एक नंबर है, सही काम है। हाँ प्रधान लेवा है अपना, प्रधान है प्रधान के फोरमैन, सही है फोरमैन है। देख रहा काटा क्या ना है टोका ना नुए साफ कर लेंदे ना, काटने की मैंने लोड़ है एक तो लिख रहा था मुँह साफ करते थे इनके, मुँह साफ करते हैं। ले भाई ने टायर भेट दिया है पछला थोड़ा बाहर की तरफ करके ना, ये देखो कितना फर्क पड़ा है। पहला पूरा पूरा था, ये 2-3 इंच का फर्क पड़ गया है। ले भाई अगले टायर तो अपन चेंज कर दिए थे। इस जो अपना 95 से स्मार्ट सीरीज है, इसके टायर इसमें डाल दिए हैं 1035 में। देखो किसा लग रहा है ये, और इसमें ये चेंज कर दिए इसमें 1035 वाले। और पिछले टायर थे जो अंदर की तरफ हो गए थे आग डालने के बाद, तो ये क्या करा पिछले टायर थोड़े से बाहर काटे हैं। हालांकि थे पूरे पूरे थे, ये 2-3 इंच का फ़र्क पड़ गया है। तो आपने दिखा दिया जो अगले टायर की एकदम लाइन में आ गए हैं ये। और ट्रैक्टर देख लो, ये बाकी चल रहा है प्रोसेस पूरा फिट करने के बाद दोनों टायर फिर आपने चला के भी दिखावांगे। ये देखो ये चेंज कर दिए हैं, बाकी ये भाई साहब है लग रहा है। पहले बाहर की तरफ बैठ रहे थे नट, ये अंदर की तरफ बैठने पड़े हैं क्योंकि अपन टायर चेंज कर दिए हैं। तो इसकी सेटिंग से अंदर की तरफ आवा थी, और इसके बाद दूसरा टायर पर लगाएंगे यहाँ पे। ये भाई साहब है जो फोरमैन है, इसका आइडिया था ये। ले भाई अपन ने जो टायर चेंज करे हैं, अपन थोड़े बाहर काटे हैं मरगाड़ था बाहर। तो इसमें एक दिक्कत यह आएगी, जो अपने टायर थे अंदर की तरफ, इसमें क्या था हल्का सा जर लग रहा था यू। तो ये अपन इस पर पेंट मारना पड़ेगा। आपने 2 दिन बाद देखियो ये टायर भी बाहर था, एकदम रिम चमकता दिखेगा। और फिर फुल वीडियो भी बनाओगे आप इसकी। बाकी अपने दोरा पेंट तो है, लेकिन जो इस कलर का पेंट है वो अपने दोरा है नहीं। देखो ये ग्रे कलर का हवा ये ग्रे कलर का पेंट है, रेड भी अपना तो है। ये भाई साहब है जो इसके वेट करता रहा है चेंज कुछ न कुछ ट्रैक्टर में। देखो पीछा अपना इस 95 स्मार्ट का भी अपने यूरिन चेंज करके इस पर पेंट कर दिया था। रेड आप बताए इसको कमेंट करके बताए इसको भाई साहब कैसा लग रहा है। पहला इस पर ग्रे था, ये व्यू रेड करा इस भाई ने। ये देखो भाई वीडियो ज्यादा नए नए लोग लेकर आवांगे। 1-2 दिन में चना मंडी लेकर चल रहे ट्रैक्टर ने, इसकी या सीट करा के ले आवांगे। 5-6 में ये कर लेंगे रगड़ के। तो इसमें थोड़ी दिक्कत है, चना मंडी घुमा के ले आवे था भाई नेक्स्ट व्लॉग में। ले भाई आप लोगों ने देखा हुआ जब अपना टायर पछला खोल लिया था, तो ये एकदम जर लग रहा था और मुश्किल थोड़ा गला कर सरकाएगा जब खोले थे। यो भाई साहब इस पर पेंट मारा है। इसका फ़ायदा ये है कि दोबारा जब अपन खोलने पड़ेंगे तो इस पर जर कम लग गया पावर और नट की मजबूती भी रहेगी। ले भाई अपन जो पछला टायर यू बाहर कराया है, इसका फ़ायदा यू है, पहला क्या था यू धोना में इसमें दिक्कत हो कर दी, एडा जाना मट्टी मुट्टी करना बहुत मुश्किल हो करता। इसमें क्या फ़ायदा होगा, आप आसानी था इससे साफ़ कर सका। और जो चिक्कड़ वगैरह है वो भी अपना मरगाड पे को लगेगा,
वो नीचे गिरता रहेगा। और इस साइड भी क्यों होया, इस तरह थोड़ा सा बाहर आ गया टायर, बाहर की तरफ आया तो इसके ऊपर अपना चिक्कड़ पड़ेगा था पहला, ये नीचे गिरेगा जो चिक्कड़ वगैरह हुआ, तो इसमें कम दसेगा ट्रैक्टर। लो भी मित्रों, परला टायर तो अपना कर दिया फिट, अरे बुरला टायर और कराए फिट ऐसे भाई। नट नुट सारा तैयार कर लिया अपने मित्रों। चढ़ा दिया टायर, ब्रेक मार गया, ब्रेक ला भी मित्रों, हो गया काम कंप्लीट है। ये देखो भाई, हो गया तैयार है। किसा लग गया भाई कमेंट जरूर करियो। अगले टायर भी बदल दिए, पछले भी। ये देखो भाई, पाछा तो पूरा चौड़ा दिखाई दो तेरा। लो भी मेरे वीरो, दोनों ट्रैक्टर अंदर हो गए हैं। आज का व्लॉग इतना ही। तो ये ट्रैक्टर भी कंप्लीट हो गया भाई। इसके रिमा व पेंट रह गया, शायद इसका सलाइसर भी चेंज कर दिया, दाली वाला लिया भाई। और तो बाकी बढ़िया कंडीशन है यार। इसके टायर आप देखेंगे बड़े लियावांगे, मैं रेडियल टायर है जो 11 के लियावांगे कि 10 के लियावें भाई। कमेंट करके जरूर बताइए कि भाई 10 वाले टायर बढ़िया रहेंगे 11 वाले। तो इसमें अपन चलान जोगा कर दिया है, थोड़ा बहुत बैर बूर काटने का या टायर का है कहना है। तो भाई कमेंट जरूर करियो भाई, इसमें कौन से टायर लियाने, रेडियल 10 नंबर के लियावा 11 नंबर के, या जरूर बताइयो भाई। और भाई चल रही है भाई घाटा और तो कि काम सह नहीं। तो मेरे वीरो व्लॉग ना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करियो इस व्लॉग में। इतना ही, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट व्लॉग में। जय जवान जय किसान।